होंडा की एजेंसी है ये, तो भाई तो RTR अपाची ले रहा है, तो भाई हम होंडा की एजेंसी में जाते हैं। और भाई मेरी बाइक की क्लच प्लेट वगैरह काफ़ी डाउन है, तो उसका भाई पता करके आते हैं कि भाई है मिल जाएगी, तो फिर करवा लेंगे भाई हम भी काम। चेक करिए भाई आपकी भाई की राइडिंग फुल पावर भाई राइड करता हूँ मैं। होंडा और नेट की क्लच प्लेट मिल जाएगी।